नमस्कार, खबर एक्सप्रेस के सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कल्पना। शुरू करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ, लेकिन सबसे पहले रुक कर लेते हैं महानगर की खबरों की ओर। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मंगलवार को कहा कि वह अपने राज्य के प्रति भारतीय जनता पार्टी यानी कि भाजपा नीत केंद्र सरकार के कथित भेदभावपूर्ण व्यवहार के विरोध में 29 मार्च से कोलकाता में 2 दिवसीय धरना प्रदर्शन करेंगी। मुख्यमंत्री ममता ने दावा किया कि केंद्र ने मनरेगा परियोजना और आवास तथा सड़क विभागों की अन्य पहलों के लिए धन जारी नहीं किया है। কোনো কিছু না থাকলেও সিবিআই থেকে ইডি এজেন্সি যেন মনে হচ্ছে সিবিআই ডিরেক্টর এখন বিজেপি লোকাল প্রেসিডেন্ট বা লোকাল লিডার যারা, আর ইডিরও প্রেসিডেন্ট হয়ে গেছে ওরা। এইভাবে দেশ চলছে, এভাবে দেশ চলতে পারে না। আমি 100 দিনের কাজ, গরিব মানুষের কাজ, আমি চিরকাল গরিব মানুষের জন্য লড়াই করেছি। আমি 100 দিনের কাজ, আবাসন প্রকল্প, রাস্তার কাজ, গরিব মানুষদের এখনও 7,000 কোটি টাকা বাকি আছে, সেই কাজ করবার পরেও টাকা দেয়নি। প্লাস এবছরের বাজেটেও 1 পয়সা নেই 100 দিনের কাজে। আমি বাংলাকে বঞ্চনা করার, বাংলাকে লাঞ্ছনা করার কেন্দ্রীয় সরকারের যে ওয়ান সাইডেড ডিক্টেটরশিপ অ্যাটিচিউড, তার বিরুদ্ধে 29 তারিখ বেলা 12টায় আমি ধর্নায় বসবো এবং অ্যাজ এ চিফ মিনিস্টার বসবো, এবং আমি আম্বেদকর মূর্তির সামনেই বসবো। আর আমি এটা কন্টিনিউ করবো 29-30 তারিখ সন্ধ্যেবেলায় শেষ করব। তারপর আবার আমরা প্রোগ্রাম নেব ব্লক টু ব্লক, জেলা টু জেলা, চারিদিকে। बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाले मामले में इससे पहले ईडी ने जांच के दौरान नकदी नोट का पहाड़ बरामद किया था। पूर्व शिक्षा मंत्री पार्थ चैटर्जी के करीबी अर्पिता मुखोपाध्याय के घर से बरामद नोट की तस्वीर देखकर कई लोग चौंक गए थे। हालांकि इस बार केंद्रीय जांच एजेंसी ने भर्ती भ्रष्टाचार की अलग ही तस्वीर पेश की है। ईडी ने तृणमूल कांग्रेस की गिरफ्तार नेता शांतनु बनर्जी के करीबी कारोबारी आयन शील के घर से बरामद किए गए ओएमआर शीट का पुलिंदा पेश किया है। ईडी की ओर से जारी तस्वीर में आप उत्तर पुस्तिका या ओएमआर शीट को एक कतार में व्यवस्थित देख सकते हैं। श्वेता चक्रवर्ती के नईहट्टी वाले घर में अभी ईडी की एक टीम पहुंची है। अयन से पूछताछ के बाद इस मॉडल का नाम सामने आया है। वह सिविल इंजीनियर के तौर पर कमरहट्टी नगर पालिका में कार्यरत है। हालांकि कहा जा रहा है कि वह कार्यालय बहुत कम ही आती थी। আজকে পার্থ চট্টোপাধ্যায়ের অর্পিতাকে পাওয়া গেছে। আজকে আমরা দেখছি যে অয়নের সে তার নৈহাটিতে বাজছে, তা এই জন্য আমরা শুনে অবাক হয়ে যাচ্ছি যে নৈহাটিটা আজকে কি পরিস্থিতি। নৈহাটিতে আগে বড়মার নামে মানে কালী পুজোর নামে আজকে আমাদের মানে আজকে বিখ্যাত ছিল, আজকে চোরেদের জন্য আজকে আমাদের নৈহাটি এই বিখ্যাত নাকি? আজকে সারা পশ্চিমবঙ্গে আজকে যা দেখছি যা শুনছি, চারিদিকে উত্তর পশ্চিম পূর্ব দক্ষিণ যেদিকে তাকাই সেদিকে চোর আর চোর। মমতাবাজি কী করলো পশ্চিমবঙ্গে এই 12 বছর ধরে? ভালো ভালো লোকগুলোকে চোর বানিয়ে দিল, ভালো ভালো মানুষ মানে তৃণমূলে যারা যারা তৃণমূল করে সবই কি চোর? সবাই চোর, কেন অন্য কোনো দলের কেউ তো ধরা পড়ছে না, অন্য কোনো মানুষের বাড়িতে তো আসছে না। আজকে চারিদিকে এত চোর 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 চোর, আজকে আমাদের নৈহাটি মানে আজকে আমাদের এই রাজ্য পশ্চিমবঙ্গ আগে যা করতো সেটাকে নকল করতো সারা ভারতবর্ষ। केंद्र और राज्य सरकार के विरोध में कांग्रेस कार्यकर्ता सड़क पर उतरे। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने आज दोपहर हावड़ा मैदान मेट्रो स्टेशन के पास धरना दिया। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने शिकायत की है कि जहां अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पेट्रोल और डीजल के दाम लगभग एक जैसे हैं, वहीं भारतीय बाजार में इन ईंधनों के दाम बढ़ाए जा रहे हैं। इससे वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती है, नतीजतन आम लोगों को परेशानी हो रही है। আমাদের আজকে অবস্থানের মূল লক্ষ্য একদিকে পশ্চিমবঙ্গ সরকার আর একদিকে কেন্দ্রীয় সরকার, একদিকে কেন্দ্রীয় সরকার একদিকে পশ্চিমবঙ্গের আমাদের যে রাজ্য সরকার, এটা চোরের রাজত্ব তৈরি হয়ে গিয়েছে। জিনিসপত্রের দাম আকাশ ছোঁয়া, না মোদির কোনো এ আছে, না তার বিরুদ্ধে মমতা ব্যানার্জির কোনো বক্তব্য আছে। গ্যাসের দাম আজকে 1100 টাকা পেরিয়ে গেছে, তাতেও আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার জনদরদি রাজ্য সরকারের নেত্রী মমতা ব্যানার্জির কোনো ভূক্ষেপ নেই, মোদির বিরুদ্ধে কোনো কথা নেই। এদিকে ওদিকে আবার কেন্দ্রীয় সরকার প্যান আধার যুক্ত করার জন্যে এক নতুন পদ্ধতি আমদানি করেছে, 1000 টাকা করে দিতে হবে। তো সাধারণ মানুষের ঘাড়ে একের পর এক
নোংরা পরিকল্পনার মাধ্যমে মানুষের পকেটকে খালি করে দেওয়া হচ্ছে। অন্যদিকে কোনো শিল্প সংস্থান নেই, মানুষের রোজগারের কোনো সংস্থান নেই, মানুষের রুজিরুটির কোনো সংস্থান নেই, খালি মানুষের পকেট খালি করার চেষ্টা। এবং আমাদের পশ্চিমবঙ্গে মানুষের টাকায় আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন যে কিভাবে তচ্ছরূপ করা হচ্ছে পয়সাকে, বিভিন্ন ক্লাবকে টাকা দেওয়া হচ্ছে, বিভিন্ন এই টাকা কাদের, সেই প্রশ্ন নিয়েই আমরা আজকে এই অবস্থানে এসেছি। আমরা হায়ার সেকেন্ডারি পরীক্ষার্থীদের কথা চিন্তা করে মাইক ব্যবহার করছি না, আমরা তাই নীরব প্রতিবাদের মাধ্যমে এই কালো জামা পরে এবং মাথায় গান্ধী টুপি পরে আমরা প্রতিবাদের রাস্তায় মাঠে নেমেছি। बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाला मामले में गिरफ्तार टीएमसी के नेता कुंतल घोष के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय ने 105 पन्नों की चार्जशीट दाखिल की है। उसके 2 करोड़ रुपए के वित्तीय लेन देन का पता लगाया है। चार्जशीट में यह भी जिक्र है कि पूर्व मंत्री पार्थो चैटर्जी, माणिक भट्टाचार्य, शांतनु बंदोपाध्याय और अयनशील से उनकी मिलीभगत के सबूत मिले हैं। अब रुख करते हैं देश और विदेश की खबरों की ओर। वारिस पंजाब के संगठन के प्रमुख और खालिस्तान समर्थक अमृतपाल सिंह को पुलिस पिछले 4 दिन से तलाश रही है। अमृतपाल कहाँ है अभी इसकी जानकारी किसी को नहीं है। हालांकि पिता का आरोप है कि पुलिस फंसा रही है और उसे हिरासत में ही रखा है। पुलिस का कहना है कि अमृतपाल सिंह देश बनाना चाहता था। मनोरंजन की खबरों पर एक नजर। पेपराजी के सामने इवेंट में कचरा उठाते दिखे रणवीर सिंह। वीडियो देख यूजर्स बोले ओवर एक्टिंग के 50 रुपए काटो। नवरात्रि का हिंदू धर्म में काफी महत्व है। नवरात्रि में मां दुर्गा के 9 स्वरूपों की विधि विधान से पूजा की जाती है। साल भर में कुल 4 नवरात्रि आती है जिसमें चैत्र और शारदीय नवरात्रि का महत्व काफी ज्यादा होता है। माना जाता है कि नवरात्रि में माता की पूजा अर्चना करने से देवी दुर्गा की खास कृपा होती है। इस बार चैत्र नवरात्रि 22 मार्च 2023 यानी कि कल से शुरू हो रही है। माँ दुर्गा की सवारी वैसे तो शेर है, लेकिन जब वह धरती पर आती है तो उनकी सवारी बदल जाती है। इस बार माँ दुर्गा नौका यानी नाव पर सवार होकर धरती पर आएंगी। ऐसा रहेगा आज का मौसम। महानगर का अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस व न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस दर्ज की गई है। थोड़े बादल छाए रहेंगे। सभी खबरों की विस्तृत जानकारी के लिए देखते रहिए खबर एक्सप्रेस। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।